सच्ची मोहब्बत करने वाले चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें प्लीज़। जिनके पास अपने हैं वो अपने से झगड़ते हैं, जिनका कोई नहीं अपना वो अपनों को तरसते हैं। कल ना हम होंगे ना गिला होगा, कल ना हम होंगे ना गिला होगा, सिर्फ सिमटी हुई यादों का सिलसिला होगा। जो लम्हे हैं चलो हंस कर बिता ले, जो लम्हे हैं चलो हंस कर बिता ले, जाने कल ज़िंदगी का क्या फ़ैसला होगा। मुझे तेरा साथ ज़िंदगी भर नहीं चाहिए, मुझे तेरा साथ ज़िंदगी भर नहीं चाहिए, बल्कि जब तक तू है साथ तब तक ज़िंदगी चाहिए।